हम में से बहुत सारे लोग बहुत कॉमनली ये करते हैं। सो दैट मीन्स हम अपने नकल्स को क्रैक करते हैं एंड इस तरीके की साउंड रिलीज होती है एंड वी फील बेटर। बट क्या ये सही है? क्या ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो ऐसा स्टडीज है जो बताता है कि आवाज़ अंदर जॉइंट में साइनोवियल फ्लूइड होते हैं जिसमें गैसेस बनती हैं, वो गैस रिलीज होती है बबल्स के फॉर्म में, तो ये आवाज़ आती है। बट अगर हम ये रिपीटेटिवली करते रहेंगे, आप ये देखोगे एक बार करने के बाद दोबारा होने में टाइम लगता है। दैट मीन्स वो रिफिल होने में समय लगता है। तो हमें रेपिटेटिवली नहीं करना चाहिए। अगर हम ऐसा करते हैं तो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम हमारे सॉफ्ट टिश्यूज हर्ट होने लगते हैं और हमारी ग्रिप वीक होने लगती है। तो वी शुड अवॉइड डूइंग इट वेरी ऑफन। थैंक यू।